तो भाई साहब कई कबार क्या होता है कि गाड़ी इंजन क्रैंकिंग ही नहीं होता है, तो उस समय आपका डरने का कोई बात नहीं है। आपका सीधा फ्यूज़ बॉक्स में आ जाना है और उसका डायग्राम देखना है, जहाँ पर लिखा है स्टार्टर नंबर 1, वो रिले को अपने खोल लेना है, ठीक है। उसका बाद कोई एक रिले से इंटरचेज कर देना है। तो समझो हॉर्न की रिले हो सकती है, एसी की हो सकती है, तो आप डायग्राम में हॉर्न का रिले देख के उसके चेंज कर लेना है, इंटरचेंज। ये देखिए इसका हॉर्न का रिले है, उसके बाद चेंज कर लेना है और उस पर बैठा देना है। उसके बाद आपको गाड़ी को क्रैंकिंग कर लेना है। तो ये देख सकते हो आप, गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। और ऐसे ही था वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करना।